हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल एमके फार्मा में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं ग्लिंटेसबीएम सिरप के बारे में। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि ग्लिंटेसबीएम सिरप क्या होती है, इसे किस कंडीशन में इस्तेमाल किया जाता है और क्या इसके साइड इफेक्ट्स होते हैं। जानेंगे कि हम कितनी कीमत देकर इसे मेडिकल स्टोर से खरीद सकते हैं। तो वीडियो में अंत तक जरूर बने रहें, वीडियो को स्किप ना करें। यदि आपने हमारे यूट्यूब चैनल इनके फार्मों को सब्सक्राइब नहीं किया है, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम ऐसे ही दवाओं से रिलेटेड, मेडिसिन से रिलेटेड जानकारी, इंफॉर्मेशन आप लोगों के लिए लेकर आते रहेंगे। तो दोस्तों, करते हैं वीडियो की शुरुआत और जानते हैं कि ग्रीन टेस्बियम सिरप आखिर होती क्या है। ग्रीन टेस्बियम सिरप एक कॉम्बिनेशन दवा होती है जिसका इस्तेमाल हम खांसी के इलाज में करते हैं। यदि किसी व्यक्ति की बलगम वाली खांसी चल रही है, नोज में म्यूकस है, जो विंड पाइप्स होते हैं, लंग्स होते हैं, उसमें किसी प्रकार का बलगम जमा हुआ है, तो ऐसी कंडीशन में आप विंटस बीएम सिरप का इस्तेमाल कर सकते हो। विंटस बीएम सिरप को फ्रैंको इंडियन फार्मास्यूटिकल द्वारा बनाया जाता है। और यदि हम बात करें इसके प्राइस की दोस्तों, और यदि हम बात करें इसके प्राइस की, तो इसकी एमआरपी 116 रुपए होती है। यदि हम बात कर लें दोस्तों लिंटेस बीएम सिरप के कंपोजिशन के बारे में, तो लिंटेस बीएम सिरप मुख्य रूप से दो दवाओं से मिलकर बनी होती है, जिसमें कि आपको टर्बेटेलिन देखने को मिलता है और ब्रोमहेक्सिन देखने को मिलता है। यदि हम बात कर लें इनकी स्ट्रेंथ की या फिर मात्रा की, तो टर्बेटेलिन 2.5 mg और ब्रोमहेक्सिन 8 mg लिंटेस बीएम सिरप में मिला हुआ होता है। अब हम डिस्कस कर लेते हैं दोस्तों यूनिट बीएम सिरप के यूजेस के बारे में। तो यूनिट बीएम सिरप का इस्तेमाल खांसी के इलाज में किया जाता है। यदि किसी व्यक्ति को बलगम वाली खांसी चल रही है या फिर किसी व्यक्ति के नाक में, लंग्स में यानी कि फेफड़ों में, या फिर जो श्वसन नली होती है, विंड पाइप होते हैं, उनमें किसी प्रकार का बलगम जमा हुआ है, तो उस बलगम को निकालने के लिए आप यूनिटस बीएम सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। यदि हम बात करें दोस्तों यूनिटस बीएम सिरप के साइड इफेक्ट्स की, तो यदि कोई व्यक्ति यूनिटस बीएम सिरप का इस्तेमाल करता है, तो उसे नौसिया हो सकता है, इंडिकेशंस हो सकते हैं, ब्लोटिंग देखने को मिल सकती है, डायरिया हो सकता है, डिजीनेस जैसा उसे लग सकता है, सर में दर्द हो सकता है, स्वेटिंग हो सकती है यानी कि बहुत ज्यादा पसीना आ सकता है, स्किन पर किसी प्रकार के रैशेस हो सकते हैं, वह जो हार्ट रेट रहती है उसमें भी तेजी देखने को मिलती है। ये कुछ सामान्य साइड इफेक्ट्स होते हैं जो कि रिल्टजियम सिरप का इस्तेमाल करने पर देखे जाते हैं। ये साइड इफेक्ट्स समय के साथ अपने आप सही हो जाते हैं, यदि सही ना हो तो अपने आसपास के डॉक्टर से संपर्क करें। यदि हम बात करें दोस्तों रेमडेसिविर सिरप की डोजेस की, यानी कि इसे किस प्रकार इस्तेमाल करना चाहिए, तो रेमडेसिविर सिरप का इस्तेमाल आप सुबह शाम दोपहर तीनों टाइम कर सकते हैं। तीनों टाइम यदि कोई व्यक्ति जिसकी उम्र 14 साल है उससे अधिक है, वहां 10-10 ml रेमडेसिविर सिरप का इस्तेमाल कर सकता है। और यदि किसी व्यक्ति की उम्र 14 साल से
कम है, यानी कि कोई बच्चा है जिसकी उम्र 5 साल से लेकर 14 साल तक की है, तो आप उस बच्चे को 5-5 ml ग्लूटास वीएम सिरप दे सकते हैं। यदि हम बात करें दोस्तों कि ग्लूटास वीएम सिरप किस प्रकार का आती है, तो ग्लूटास वीएम सिरप एक कॉम्बिनेशन दवा होती है, जो कि मुख्य रूप से दो दवाओं से मिलकर बनी होती है, जिसमें कि आपको टर्बिटेलिन देखने को मिलता है और ब्रोमहेक्सिन देखने को मिलता है। टर्बिटेलिन जो होता है वो एक ब्रोंको डायलेटर होता है, वो मसल्स होती है उनको रिलैक्स करने का काम करता है, जिससे कि जो बलगम होता है आसानी से बाहर निकल जाता है। और इसमें ब्रोमहेक्सिन मिला होता है। ब्रोमहेक्सिन एक म्यूकोलाइटिक होता है, म्यूकोलाइटिक जो कि म्यूकस को पतला करने वाली एक दवा होती है, या म्यूकस को पतला कर देती है, जिससे कि हमें सांस लेने में आसानी होती है। यदि हम बात कर लें दोस्तों अब इसकी कुछ सावधानियों की, तो यदि कोई व्यक्ति विंटेज वीएम सिरप का इस्तेमाल करता है, तो उसे अल्कोहल का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि यदि वह व्यक्ति अल्कोहल का सेवन करता है तो उसे और ज्यादा ड्राउजीनेस जैसा फील हो सकता है। यदि कोई व्यक्ति विंटेज वीएम सिरप का इस्तेमाल करता है तो उसे ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए, क्योंकि ड्राइविंग के साथ यह अनसेफ मानी जाती है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हमने जाना कि ग्रीन टेस्बियन सिरप क्या होती है और इसे किस कंडीशन में इस्तेमाल किया जाता है, क्या इसके साइड इफेक्ट्स होते हैं। आई होप कि आपको आज की वीडियो अच्छा लगा होगा। यदि वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।